सूरत में चौमा दरमियान करंट लागवा रही हो नवसारी बजार खाते शॉर्ट सर्किट एक युवा दाजी जता हॉस्पिटले खसेड़ाया था सूरत में करंट लागवा घटनाओं में वारो तरह सरतना नवसारी बजार पुतरी पास मलबारी टेकरा पर रहता चालीस वर्षीय मोहसिन सैयद शोर्ट सर्किटे करंट लागता दाजी जता नवी सीविल में खसेड़ो मोबाइल चार्ज में नाखवा जाता इलेक्ट्रिक बोर्ड में शॉर्ट सर्किट या आग लगता युवान दाजी जता हॉस्पिटल ले घसळायो तो तो युवान पत्नी सते साग भाजी बेची गुजरात चलावतो होवनु सामने आवयु छे बानो मोहम्मद हसपाक क्या घटना हुई थी और कौन सी जगह इन लोगो हमेशा दरवाजा बंद रखते थे आजू बाजू वालों से इन लोग का कोई कॉन्टेक्ट नहीं था अब मैं जॉब पे से ने मेरी बहन के यहाँ बैठे ली थी मैं तो बाजू वाली ने चिल्लाई ना कि ऐसा हुआ तो हम लोग सब भागते हुए आए तो हम लोग मैं देख तो ये पूरे जल गए थे तो फिर मैंने एक सौ आठ वालों को फोन कर इन लोग के घर में कोई भी नहीं था इनकी औरत सब्जी का धंधा करते ना तो सब्जी लेने गई थी क्या नाम उनका क्या नाम उनका नाम जो जले ना उनका नाम मौसी ने अब वो उम्र उम्र तो नहीं मालूम भाई हाँ शादी हो गई ली है नौसारी बिहार पुतली है ना वहाँ पे टेकरे पे मलबारी का टेकरा है नई बच्चे नहीं बच्चे, नहीं बच्चे कोई नहीं है क्या काम करता है सब्जी का धंधा है लोगों का ये जला जब आपको पता कैसे हमको कोई कोई मालूम नहीं था पूरे जल गए थे वो सर्किट आता ना वो भी अखी खलास हो गई थी तो फिर वो बाजू वाली को घूम पाड़े मानी करके तो उन लोग ने हमको बुलाई फिर हम लोग ने दरवाजा खोले ना तो एकदम थोड़ी थोड़ी सास यानी चल रही थी ना घूम पाड़ रहे थे तो, नहीं कुछ भी नहीं खाली वो चक्री एकदम भड़का हुई ना उनके सट पे लगी तो वो अक्खे सट से उनको आग लग गई फिर हॉस्पिटल मैंने एक सौ आठ को फोन करी फिर मेरा घर वाला उनके सगे वाले दो तीन जन हम लोग पाँच छह जन आए लेके ने